क्या अचानक से शुरू हुई टिनाइटिस की प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है? आइए पेशेंट का फीडबैक सुनते हैं। भरत थापा जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना वीडियो फीडबैक देने के लिए। धन्यवाद, थैंक यू। सर आपकी उम्र कितनी है? हमारा उम्र है 68। 68। और आप कहाँ के रहने वाले हैं सर? जी, हम नेपाल में। अच्छा, तो कुछ कारण पता है सर आपको ये दिक्कत शुरू कैसे हुई टिनाइटिस की? ये सडनली अकस्मात हो गया है, वैसे कान में अच्छा। आवाज आ गया। अच्छा, तो कितना समय हो गया आपको इस प्रॉब्लम से? 1 ईयर हो गया है। ओके, 1 ईयर हुआ है। तो इस आवाज की वजह से आपको क्या क्या दिक्कतें होती हैं, मतलब होती थी? हमारा यही कान में आवाज और सर में भारी, नींद में थोड़ा कम, वैसे ही रहता था। इरिटेशन, हाइपरक्यूसिस। ओके, तो आपने वहाँ डॉक्टर को दिखाया होगा, तो डॉक्टर्स ने क्या बताया आपको? डॉक्टर ने दिखाया था, ENT को दिखाया, 2-3 ENT को दिखाया था। तब बोला है ये टिनाइटिस है और इसका दवाई नहीं है, ये ऐसे ही सही रहना पड़ेगा, वैसे ही कहा है डॉक्टर। अच्छा, तो आपको हमारे बारे में फिर कैसे पता चला? आपके बारे में हमने YouTube में सर्च किया है, सर्च करते करते में डॉक्टर स्पेक्ट्रा मिल गया है और 2-4 आदमी के हमने फीडबैक भी सुन लिया है, तब अपने के वहाँ कांटेक्ट कर दिया है। ठीक है, तो आपने जब ट्रीटमेंट शुरू किया हमारे से, तो आपको किन चीज़ों में बेटर लगा और कितने समय में आपको बेटर लगा? हमारा पहले तो क्या हो गया, सिर भारी रहा था, सिर में दर्द वो कम हो गया। ठीक है। कान के आवाज थोड़ा थोड़ा कम होने लगा है, धीरे धीरे कम होने लगा है, नींद भी पूरा आने लगा है। चलिए, अच्छी बात है। पर अगर मैं आपसे पूछूं 100 में से अभी कितना % आपको आराम है? हमारा ये 75 से 80 तक है। ओके, अभी आराम होते जा रहा है। अभी बहुत अच्छा है सर कि आराम होते जा रहा है आपको। सर, जैसे आपको पता है कि आपके जैसे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको दिक्कत है टिनाइटिस का, तो क्या आप उन्हें कोई मैसेज देना चाहेंगे? हम तो यही है, आपका कान का टिनाइटिस है, कान के आवाज आने के, ऐसा कान के बीमारी के लिए तो हमारा ये 75 से 80 तक है। ओके, अभी आराम होते जा रहा है। अभी बहुत अच्छा है सर कि आराम होते जा रहा है आपको। सर, जैसे आपको पता है कि आपके जैसे बहुत सारे पेशेंट हैं जिनको दिक्कत है टिनाइटिस का, तो क्या आप उन्हें कोई मैसेज देना चाहेंगे? हम तो यही है, आपका कान का टिनाइटिस है, कान के आवाज आने के, ऐसा कान के बीमारी के लिए तो ये टिनाइटिस के लिए तो वही दिल्ली में जाना है, डॉक्टर स्पेक्ट्रा में जाके करिए। ये दवाई एलोपैथिक होम्योपैथिक उसी में कोनो फायदा नहीं है। यही आपका एक है थेरापी, उसी से बहुत अच्छा होता है। धन्यवाद सर। सर, क्या मैं आपका ये फीडबैक अपने यूट्यूब पे डाल सकती हूँ बाकी पेशेंट्स को अवेयरनेस देने के यूट्यूब लिए? में रखिए, लेकिन फेस कम करिए। जी जी, मैं आपका फेस हाइड कर मत दूंगी दिखाइए। सर। जी जी, नहीं दिखाऊंगी सर, नहीं अरे दिखाऊंगी। हमारा सोनिया मैडम कहाँ